अब मेरी अगली सबसे बड़ी चुनौती है जंगल। यहाँ पेड़ पौधे ज्यादा घने हैं, इसलिए आगे बढ़ना मुश्किल है। यहाँ पर आगे बढ़ना इसलिए आसान नहीं होता क्योंकि बिलीज का जंगल थोड़ी थोड़ी हवा चल रही है, आम थोड़ी थोड़ी जंगल है ही नहीं। ये जंगल आम जंगलों के मुकाबले कहीं ज्यादा खतरनाक है और कहीं यहाँ का पता चलता है कि पानी कितनी जोरों से बह रहा है। कुछ साल पहले कुछ स्टूडेंट्स यहाँ पर आए थे बेलीज के इन जंगलों में एक फील्ड ट्रिप के लिए, और वो इस तरह के वाटरफॉल के पास। अरे कहना क्या चाहते हो?